खांसी लगी है तो आप आराम से इस अमरूद को चाकू में फंसाकर ऐसे आप इसको भून सकते हैं। मंद आंच पर आप इसको भूनकर गरम गरम इस अमरूद को खाएंगे तो आपकी खांसी में भी आराम आएगा और आपको काफ़ी ताकत महसूस होगी। तो करना ना भूलें अपनी खांसी के लिए, और साथ ही आप हल्दी वाला दूध भी लेना ना भूलें। खांसी के अंदर आप शहद और अदरक का रस बराबर मात्रा में मिलाकर भी ले सकते हैं, लेकिन अमरूद खाने में जो मज़ा आएगा और किसी चीज़ में नहीं आएगा। तो भुना अमरूद लीजिए, रेडी है आपके लिए, और ताकत की भी मजबूती